الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الغفار الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين وقال الله تبارك وتعالى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وقال الله تبارك وتعالى فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال الله تبارك وتعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الصبر ضياء وقال صلى الله تعالى عليه وسلم الموت تحفة المؤمن صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين
والحمد لله رب العالمين. زور سے ایک بار درود شریف پڑھ لیا جائے. صلی علی سیدنا ونبینا وشفینا وحبیبنا وسندنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بزرگان محترم، عزیز نوجوانوں، پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماں، اس وقت آپ حضرات کے سامنے بہت مختصر سی بات عرض کرنی ہے. تفصیلی باتیں گزشتہ کل تعزیتی اجلاس میں بہت سارے علماء نے بتا دی ہیں. اصل آج کی میری حاضری حضرت مولانا خلیل صاحب نور اللہ مرقدہ بل ساڑی، ان کے لیے ایصال ثواب اور تمام مل کر ایک اجتماعی دعا کریں، اس کے لیے حاضری ہوئی. حضرت مولانا خلیل احمد صاحب بلساڑی رحمت اللہ علیہ ان نفوس قدسیہ میں تھے، وہ پاکیزہ روح اور قلب کے مالک تھے جو بہت کم لوگوں میں دکھائی دیتا ہے. میرا ان سے تعلق اس وقت ہوا جب ان کی شادی دیوا گاؤں میں ہوئی، ہمارے گاؤں اور میرے رشتہ دار میں. پھر وہ مسلسل میرے ساتھ اسی وقت سے واٹس اپ پر سلام دعا خیر خیریت کرتے رہتے تھے. کیا کام کرتے تھے وہ بھی بتاتے تھے. وہ روزانہ مجھے یاد کرتے تھے ہاسپٹل میں، روز ان کی روز خبریں مجھے کوئی فون کے ذریعے کہتا تھا، کوئی باقاعدہ مشافہتن مل کر کہتا تھا. مگر پروگرام بیانات شروع ہو گئے تھے، میں ادھر سورت نوساری، ادھر زیادہ پروگرام تھے تو ادھر انکلیشور کم جاتا تھا، تو ایک ہی دن ان کی بیمار پرسی کے لیے پہنچ سکا ایک ہی دن. اور دوسرے دن جا رہا تھا، اسی دن خبر آ گئی کہ آج اللہ کو پیارے ہو. صبح میں 10 بجے بھی انہوں نے مجھے یاد کیا کہ مولانا کو کہو کہ یہاں آئے اور مجھے یہاں سے لے جائے. وہ خوش نہیں تھے، وہ یہ چاہتے تھے کہ میں تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے زیادہ رجوع کروں. اور واقعی اللہ کو بہت یاد کرتے تھے. میں 15-20 منٹ تک ان کے پاس بیٹھا تھا، خالص اللہ کو یاد کرتا تھا. بہرحال اللہ کے فیصلے کے سامنے کسی کا کچھ نہیں چلتا. بہت سارے صحابہ کرام ایسے گزرے جو بہت چھوٹی عمروں میں دنیا سے چلے اللہ کی مرضی. حضرت مولانا خلیل صاحب بلساڑی نور اللہ مرقدہ بھی تقریباً 47 سال کی عمر تھی، اور اسلامی اعتبار سے 49 ہو، اس سے زیادہ. کتنی زبردست طبیعت تھی ماشاءاللہ، بھرا ہوا بدن، اکھرا چہرہ، پاک اور نیک طبیعت کے مالک. طبیعت میں شر و فساد جیسی کوئی چیز. اور جب بھی ملتے تھے ہر شخص کو ایسا لگتا تھا کہ مجھ سے زیادہ محبت ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص خصوصیت تھی. ہر صحابی کو یہ احساس ہوتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ہی زیادہ محبت ہے. مجھے اس وقت جو عرض کرنا ہے، ان کا خاتمہ تو ایمان پر ہوا، وہ ماشاءاللہ جنت میں پہنچ انشاءاللہ. بولو سب، یقینی چیز ہے، مگر انشاءاللہ اس لیے بلاتے ہیں کہ ہم اللہ کی کاگ میں کاگ ملا تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا. وفات کے وقت ان کا چہرہ آپ نے دیکھا، وہ ہنس رہے ایسا لگے ابھی کچھ بولے، صاف مسکراہٹ تھی ان کے چہرے. ایمان پر موت کی علامت.
बहरहाल मुझे इस वक्त जो आप हजरात के सामने अर्ज करना है, जाने वाला तो जन्नत में पहुंच पहुंच बारे में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इत्मीनान। जैसी जिंदगी गुजारी नेक आमाल के साथ, ईमान भी, मौत भी इसी हालत में, और हिजरत की हालत में मौत हुई वतन से दूर अंकलेश्वर मिश्कात शरीफ में। एक सहाबी का वाकया, उनका इंतकाल घर पर हुआ। आप सलासम ने फरमाया काश के घर से बाहर हुआ। से सहाबी ने फरमाया अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों? फरमाया वतन से जितना दूर इंतकाल होता है और रूह कब्ज होती है, फरमाया अल्लाह ताला शान उस बंदे पर और रहम फरमाए। वो हिजरत की हालत में होती है। बहरहाल मुझे इस वक्त ये अर्ज करना है आप हजरात के सामने, हिजरत की मौत की भी बड़ी फजीलत। वतन से दूर आदमी इंतकाल करता है तो अल्लाह ताला शानु और ज्यादा रहम फरमाए। इस वक्त मुझे ये अर्ज करना है कि मोमिन की मौत और एक है काफिर की। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने दो किस्म की मौत का तज़किरा फरमाया। फरमाया फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्द, कुरान तो किताबे हिदायत है, वो सिर्फ इशारा करेगा, आपको अंदर से मानी खुल। अल्लाह ताला फरमा रहे जब कोई काफिर या मुशरिक मरता है तो उसकी मौत पर कभी आसमान भी नहीं रोया और कभी जमीन भी नहीं रोई। ये काफिर की मौत के बारे में फरमाया। अब आप मुसलमान हैं, अक्ल में इस आयत का दूसरा पहलू ले लो। तो रफुल अशियाओ भी अजदा दिया, चीजें पहचानी जाती उसकी मुखालिफ सिमत से। जब काफिर की मौत पर आसमान और जमीन नहीं रोता है, कुरान की इस आयत से मालूम हुआ। आधी बात मैं बोलूंगा, आधी बात आपको जोर से बोलना। जब काफिर की मौत पर आसमान और जमीन नहीं रोता, इस आयत शरीफा से मालूम हो गया। पूरा मजमा जोर से बोलो कि मोमिन की मौत पर आसमान और जमीन रोता। अब आपको इससे बढ़कर क्या फजीलत? उलमाए किराम ने इस आयत के तहत लिखा कि भाई आसमान और जमीन क्यों रोता है? अल्लाह ने कह दिया, बात खत्म हो गई। हमारा ईमान, ईमान मुसलमानों इसका नाम है, सुन लो कान खोलकर, कि सारी दुनिया झूठ बोल सकती है, बोलो जोर से, बेशक अल्लाह और अल्लाह के नबी झूठ नहीं हो। इसका नाम ईमान, और आंखें बंद करके उस पर ईमान ला। उन्होंने कह दिया बात खत्म हो, वो आसमान और जमीनों के मालिक हैं। वो खुद अपने बारे में कुरान में फरमाया ومن نصدق من الله قيلا ومن نصدق من الله حديثا, अल्लाह से ज्यादा कौन सच्चा हो सकता है? उलमा ने लिखा है कि भाई जमीन क्यों रोती है? देखो ध्यान से सुनो, काम की बात अर्ज कर रहा। उलमा ने लिखा है कि जमीन इसलिए रोती है कि जमीन के जिन जिन टुकड़ों पर उसने नेकियां की है, चाहे नमाज पढ़ी है या लोगों को तालीम की है या मदरसा पढ़ाया है, दावत तो तबलीग का काम किया है, खानकाह ही काम किया है, खैरात किया है, स्कूल मदरसे की लाइन से कम काम किया है, हॉस्पिटल लाइन से कम काम किया है, कोई भी कार्य खैर हो जहां उसका कदम पड़ता है, अगर वो किसी बीमार की बीमार कुर्सी के लिए गया, परेशान हाल की मदद करने के लिए गया, वो किसी अंधे को रोड क्रॉस कराने के लिए निकला, तो जमीन के जिन जिन टुकड़ों पर वो नेकियां करता था उसकी मौत पर वो जमीन के टुकड़े सूने पड़ गए, इसलिए जमीन रोती।
और आसमान के जिन दरवाजों से उसकी नेकियां रोजाना ऊपर चढ़ती थी, वफात के बाद वो दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, लिहाजा आसमान भी रोता। जैसे हमारे घर का आदमी किसी का भी इंतकाल हो जाए, हमारी और आपकी जब जुदाई होती है, मौलाना खलील साहब का गम मेरे खुद के ऊपर इतना सवार है, रोज रोजाना सलाम दुआ करता हूं उनके घर वालों पर, क्या उन बच्चों पर, क्या उनकी बीवी पर, क्या गुजरी होगी उनके भाई बहनों पर, क्या गुजरी होगी। और सबके लिए वो बहुत प्यारे हर दिल अजीज थे। हमारे जैसे दोस्तों को इतना गम है। आपको ताज्जुब होगा, मैं एक प्रोग्राम में था, रात का बयान था, उन लोगों से इतनी मिन्नत समाजत की कि भाई मेरे भाई जैसा है, यूं समझो कि वो उनका इंतकाल नहीं हुआ, उनके जाने से मैं ये समझता हूं कि मेरा इंतकाल। इतना गम सवार है, आप समझ जाओ मगरिब के बाद ही प्रोग्राम। मुख्तसर सी बात करके मैं मगरिब बाद वहां से निकला और यहाँ जनाजे में शरीक होने। तो मैं ये अर्ज कर रहा था आप हजरात के सामने, जाने वाला तो जन्नत में बेशक पहुंच गया, मगर मैं मोमिन की मौत के बारे में फरमाना कह रहा हूं आप हजरात के सामने। ये कोई छोटा मोटा मसला नहीं जो अल्लाह ताला कुरान में बयान फरमाया। हर मोमिन की, पूरा मजमा जोर से बोलो, बेशक अल्लाह के यहाँ कदर व कीमत है, हमारे नेक आमाल की भी कदर व कीमत। कुरान पाक में इरशाद फरमाया, मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुमको सजा दे, अगर तुम ईमान ले आओ, शुक्र अदा करो, हुक्म मानो, अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुमको सजा दे। अल्लाह तो तुम्हारे नेक आमाल का कदरदान, शकुर। तो हजरत मौलाना खलील साहब का सलाह और तक्वा, तो उनकी तो बात ही क्या पूछे, जो उनके साथ ज्यादा रहे उलमाए किराम उनको मुझसे ज्यादा खबर। इंतहाई पाकीज़ा रूह के मालिक, बहुत मुलाकातें हुई जिंदगी में, मैंने कभी उनकी जुबान से किसी की गीबत नहीं सुनी, और हमेशा मुस्कुराते रहते। तो मैं ये समझा रहा था कि हमारे घर में किसी का इंतकाल हो जाए, जुदाई होने पर हमको रोना, दिल गमजदा होता है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को चार बेटियों पर अल्लाह ने दो बेटे अता फरमाए थे, इब्राहिम और कासिम। इब्राहिम का जब जनाजा उठा है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक पर ये अल्फाज थे, वइन्ना बिरब्बी फिराकिका या इब्राहिम लमहजुनून। इब्राहिम, अल्लाह के फैसले पर हम राजी हैं, मगर तेरी जुदाई पर। और हदीस बुखारी में आपके आंसू मुबारक से आंसू टपक, आपके नवासे को अपने हाथ में लिया, उसका आखिरी वक्त था, सांस उखड़ रहा था, आप रो पड़ो। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह ने सवाल किया, अंत या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आप नबी होकर रो रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाज़िही रहमतुन जअलहा अल्लाह तआला फी क़ुलूब इबाद। ये रोना तो अल्लाह की रहमत है जो जुदाई के ऊपर मेरी आंखों से निकले है, ये मेरा नवासा है, ये मेरा बेटा है, ये मेरा सहाबी है, ये मेरी घर की अजवाज में से है, बीवी में से है, इसकी जुदाई पर मुझे रोना आ रहा है, ये रोना तो अल्लाह की रहमत है। जअलहा अल्लाह तआला फी क़ुलूब इबादी, ये तो अल्लाह ताला अपने बंदों के दिलों में डालता है। सब मिलकर बोलो, कुदरती रोना आए तो ऊपर से जोर से बोलो, कौन डालता है? अल्लाह। इंसान जानबूझकर नहीं रोता। मेरे अर्ज करने का मंशा ये है मुसलमान, मैं क्या कहना चाह रहा हूं जरा ध्यान से समझो, मौत को बुरी चीज न समझो कि उसका मकान छूट गया, बंगला छूट गया, गाड़ी छूट गई, ये तो फानी दुनिया है, ये दुनिया तो फानी है। जितनी नेमतें हम समझते हैं, हर नेमत में अल्लाह ने मुसीबत का पहलू रखा। नेमत है बेशक,
मगर उस नेमत के साथ उसमें मुसीबत का पहलू है। जिस बंगले पर आप फखर करते हो वही बंगला वही मकान आपकी मौत के असबाब में से। जो गाड़ी पर आप फखर करते हो वही गाड़ी आपके मौत के असबाब में से। आप जितनी नेमतों पर फखर करेंगे वो सारी नेमतों में मुसीबत का पहलू रखा है। अभी बंबई में बारिश के वक्त रोज अखबार में आया 3-4 बिल्डिंगें गिर गई चालू बारिश में, मजबूत तरीन जिनके बारे में ऐसा लगता नहीं था कि बिल्डिंगें गिरेगी, मगर गिरी और 30 आदमी इंतकाल कर गए। पूरा मजमा भाई बोलो बेशक ये मकान हमारे लिए मौत का सबब है कि नहीं, दबकर मर गए। अभी बंबई की ताजा खबरें कह रहा हूं, हेटी में 6-7 साल पहले जलजला हुआ उधर अमेरिका के इलाका हेटी में। उस जलजला ऐसा हुआ कि हेटी का बादशाह 35 आदमी घर के 35 अफराद समेत उसमें जो व्हाइट हाउस में था उसी में शहीद हो गए अंदर ही दबके। बादशाहत भी गई हुकूमत भी गई और खुद भी चले। ऑन ड्यूटी थे वहां का वक्त का बादशाह था वो हेटी। जितने भी असबाब हैं नेमत है बेशक, मगर जोर से बोलो बेशक उसमें अल्लाह ने मुसीबत का पहलू रखा। इसलिए कह रहा हूं दुनिया को दुनिया ही समझो ये जन्नत है। मैं अभी रमजान के बाद पहला जुमा पढ़ाने गया था बयान के लिए बलेश्वर। वो इतने नेक आदमी थे वो तो जन्नत कमा गए, जाने वाला जन्नत में चला गया मेरा ईमान है। मगर मैं आपको कह रहा हूँ क्या नेमतें नहीं थी मालूम है आपको। आप उनके बंगले पर जाओ तो ऐसा लगे कि सूरत एयरपोर्ट पर आ। सूरत एयरपोर्ट देखा कितना लंबा चौड़ा, चारों तरफ से जिधर से जाओ बड़े बड़े गेट लगे हुए और एयरपोर्ट पर शेड पर जैसे गाड़ियां आप बाहर निकले गाड़ियां खड़ी रहती ऐसा शेड भी ऐसा ही बना। मगर फानी तो फानी, जरा जोर से बोलो ना बेशक मैं फानी है कि नहीं। हाँ ये फानी आपको इस्तेमाल करने के लिए दिया, आप इसको जन्नत ना समझो। आप यहाँ किराएदार है पूरी दुनिया यूं समझो। एक आदमी को भी हर एक को दे दी जाए तो भी आप किराएदार हैं। किराएदार असल मकान मालिक को इख्तियार है कि जब चाहे आपको वार्निंग दे दे कि यहां से खाली करो। हमारा इख्तियार अल्लाह ताला ने हमको किराए के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए दिया है, ओनली फॉर यूज, बस ये हमेशा रहने की जगह। वो बलेश्वर में जो मरहूम थे बहुत नेकियां कमाई, अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मकाम, मगर सब यही पड़ा रह जाएगा जब लाज चलेगा बन जा मौत का फैसला आ जाएगा सब यही रह जाएगा। यही चीज मुसलमान आज का समझने के लिए तैयार नहीं। क्यों तैयार नहीं? क्योंकि आखिरी जमाने का मुसलमान, कुर्बे कयामत वाला मुसलमान, आज से 50 साल पहले के मुसलमान बड़े मुखलिस थे, आज हैं मगर तादाद और परसेंटेज बहुत ज्यादा कम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे और आपके बारे में फरमाया था आखिरी जमाने के मुसलमानों के बारे में कि दुनिया की कौमों के सामने इनकी कोई कीमत नहीं होती। हदीसे पाक के अल्फाज हैं कि जैसे समंदर में कचरा बहा के ले जाता है कचरे को, इस तरह ऐसे इनकी कोई कीमत नहीं होगी। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल क्या उस वक्त तादाद कम होगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इतनी तादाद कभी नहीं होगी जितनी आखिरी जमाने के मुसलमानों। तो सहाबा ने फिर सवाल किया अल्लाह के रसूल फिर आखिर क्या वजह होगी इतनी बड़ी तादाद और कोई कीमत नहीं। आपने फरमाया दुनिया में कभी रही नहीं होगी। फरमाया इनमें दो बीमारियां पैदा हो जाएंगी, दो कमजोरियां आ जाएंगी। जरा जोर से बोलो ना सब मिलकर, मेरी आदत है ताकि सबक याद हो जाए। कितनी कमजोरियां होंगी? दो। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल ये कौन सी बीमारियां और कौन कौन सी कमजोरी? फरमाया मोहब्बतुल माल, हुब्बुल माल व कराहियतुल मौत, इनमें दो बीमारियां दाखिल हो जाएगी। इसलिए हमारे बारे में फरमा रहे, इससे मालूम हुआ कि हमसे पहले पिछले 50 साल वाले लोग ऐसे नहीं। फरमाया माल की मोहब्बत इतनी ज्यादा होगी, इतनी ज्यादा होगी कि कराहियतुल मौत, मौत से नफरत करे। इधर मोहब्बत है तो जाहिर है मौत से नफरत करे। और इधर शरीयत क्या कहती है?
माल से मोहब्बत करोगे तो डूब जाओगे। जैसे आपकी कश्ती चल रही है, या आप दरिया किनारे रहते हैं, कश्ती चल रही चल रही चल रही, नीचे पानी ऊपर कश्ती, तो आप मंजिल पार कर लोगे, किनारे पहुंच जाओगे। मगर पानी सुराख करके अगर अंदर चला गया, पूरा मजमा जोर से बोलो क्या होगा, इंसान डूब जाए, वो के अंदर चला गया। यही चीज समझाना चाहते रसूलुल्लाह साहब के माल ये आपके दिल के नीचे नीचे हो, नीचे नीचे जरूरत के तौर पर, फिर वो नीचे नीचे चाहे करोड़ों नहीं अरबों की तादाद में आए तुम्हारे पास, मगर दिल के नीचे ही रहे। ये नीचे रहेगा, ये तो फानी है, जरूरत के लिए इस्तेमाल करने के लिए दिया है, तो तुम्हारी कश्ती पार कर। मगर जो माल की मोहब्बत, जोर से बोलो किस में बिठाओगे, दिल में बिठाओगे तो ये गरक कर दे, तबाहो बर्बाद हो जाओ। यही चीज है माल की मोहब्बत, वो कराहियतुल मौत, मौत से नफरत। इधर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे मौत के बारे में, खासकर मोमिन की मौत के बारे में, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ए इत्मीनान वाली रूह, इर्जिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया, तो निकल अपने पिंजरे से। ये बदन जो है ये पिंजरा, निकल निकल निकल। हर मोमिन को खिताब होता है उसकी रूह निकल, राज़ियतन मर्ज़िया। मैं अल्लाह ताला का बयान आपके सामने रख रहा हूँ, फरमाया खुशी खुशी निकल। मोमिन से कहा जा रहा है, पूरा मजमा जोर से बोलो कैसे निकल, खुशी खुशी, जोर से बोलो ने भाई, कह रहा है कि खुशी से निकल मौत के। और आगे का जुमला तो देखो, फदखुली फी इबादी, मेरे नेक बंदों में दाखिल हो जा। उस पर भी पसंद नहीं किया, फरमाया तू कहीं और दाखिल नहीं होता है, वदखुली जन्नती, पूरा मजमा जोर से बोलो, और मेरी, आप लोग जो है कब्रिस्तान में बैठे हो क्या, जोर से बोलो ने कहां दाखिल हो जाए, जन्नत में दाखिल। क्या मोमिन की रूह को खिताब कर रहा है। अब बताओ कुरान ये कह रहा है कि रूह निकलते ही मोहम्मद मोमिन बंदा और बंदी, बोलो जोर से, बेशक अल्लाह की जन्नत में दाखिल होता है, जन्नत में दाखिल होता है। चाहे हमसे जुदा हो गए तो हमको जरा गम होता है, रोना आता है, मगर अल्लाह क्या फरमा रहे कि कहीं घबराओ नहीं, ये कहीं और नहीं गया है, अपने ठिकाने पर पहुंचा है, जन्नत में पहुंचा। बस फर्क इतना है कि मरहूम तुमसे पहली सवारी में गए हैं और तुम जरा जोर से बोलो पिछली सवारी, मंजिल, जोर से बोलो मंजिल, दोनों की, जो दुनिया में है उनकी भी मंजिल है, जो मरहूम हो गए उनकी भी मंजिल है। बस गाड़ी आगे पीछे है, एक रात को गई दूसरी सुबह को जाए, आगे पीछे की सवारी का मामला। उलमा ने उसको इस तरह समझाया है कि जैसे यूं समझो दो दोस्त दिल्ली जाना चाहते हैं, रेलवे स्टेशन गए, बुकिंग मास्टर से कहा कि हमको तो एक ही गाड़ी में और एक ही डब्बे में चाहिए दो टिकट। उसने कंप्यूटर मार के देखा तो कहा तुम एक गाड़ी की नहीं डब्बे की बात कर रहे हो, पूरी गाड़ी में एक ही टिकट है, दूसरा टिकट है ही नहीं, डब्बे की तो बात ही छोड़ दो, एक ही टिकट। अब भी जो भी कोई आएगा उसको यही कहेंगे एक ही टिकट है, जिसको लेना हो ले लो, पूरी गाड़ी, पूरी गाड़ी में एक ही टिकट। अब क्या करे, दो दोस्त हैं, दोनों को जाना। बुकिंग मास्टर ने कहा एक सुबह सवारी जाने वाली है, वो भी सुपर फास्ट है, एक रात वाली ट्रेन से बैठ जाओ, एक सुबह वाली से बैठ जाओ, जो रात को बैठेगा वो सुबह सुबह पहुंचेगा और जो सुबह बैठेगा वो दूसरे दिन शाम को पहुंचे। दोनों ने मशवरा कर राजी हो गए, बुकिंग हो गया। उलमा आपको समझा रहे मौत को कि जो रात को दूसरे दिन जाने वाला है, दूसरे दिन सुबह को, जो पहले जा रहा है रात की सवारी से, सुबह जाने वाला उसको ट्रेन पर छोड़ने भी जाया, आया मगर पूरा मजमा जोर से बोलो रोया नहीं, खुशी खुशी छोड़ना, तू चला जा होटल बुकिंग कर लेना और कल शाम को मैं पहुंचूंगा रेलवे स्टेशन लेने चला। उलमा फरमा रहे दोनों में से कोई भी नहीं रोया, दोनों खुशी खुशी अपना काम अंजाम दे रहे। बस इतना है, तू पहली सवारी से जा रहा है, तू पिछली सवारी से आ रहा है,
जोर से बोलो मंजिल दोनों की। आप मरहूम जो गए हैं वो भी जन्नत ही में गए, बस इतना वो पहली सवारी से गए, दुनिया वाले पिछली सवारी से। मंजिल दोनों की। क्या बेहतरीन अंदाज से उलमा ने समझा, अल्लाह इनकी खबरों को नूर से। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ हजरत मौलाना खलील अहमद साहब बलसाड़ी नंबर अल्लाह अल्लाह की जन्नत में पहुंचे। कितने लोगों के अच्छे अच्छे ख्वाब आ रहे हैं माशाल्लाह। दमन की किसी उस्ताद का भी किसी ने जिक्र किया कि वो ख्वाब में देख रहे हैं कि वो जन्नत में हो, फिर उनकी वफात की खबर आई, यानी पहले से बशारत दी जा रही है तो जन्नत में घूम। हदीस पाक में है कि मोमिन के ख्वाब को छोटा ना समझो, नेक ख्वाब और रुया सालिहा मिन अल्लाह, हदीस के अल्फाज है, अच्छे ख्वाब मिन जानिबिल्लाह होते, अल्लाह ताला खुद बता। बाद हदीसों में फरमाया नबी की नबूवत का मुसलमान का नेक ख्वाब नबी की नबूवत का 46वां हिस्सा, 45 हिस्से अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया और उसमें से एक हिस्सा हर मोमिन को अता फरमाया जो अल्लाह ताला जिसको चाहे नेक ख्वाब दिखाए। मेरे अर्ज करने का सिर्फ इतना ही मकसद है, मौत को बुरा न समझो अल्लाह, और उस मौत की तैयारी करो। इसको खबर थी दो चार दिन पहले हजरत मौलाना खलील साहब अल्लाह के प्यारे हो जा रहे हो। कितना भारी भरकम बदन था माशाल्लाह, चेहरे पर नूर, मगर अल्लाह की मर्जी हुक्म है, हमारी मर्जी पर राजी रहो, हमने जो लिखा है वो आपकी बेहतरी के लिए। दुनिया में कांटा भी लगता है हदीस पाक में, एक गुना माफ होता है और एक नेकी को बुलंद की बढ़ाई जाती। तो लोगों की मौत पर जो हमको झटके लगते अल्लाह ताला शान जोर से जवाब तो सब मिल सकते, क्या जायो बर्बाद कर रहे नहीं। इसीलिए तो बार बार सबर की तलकीन कर, 125 के करीब आयतें सबर की नाजिल कुरान पाक और शुक्र की आयतें लेस देन 60, 60 से भी कम है। क्यों सबर की आयतें ज्यादा इरशाद पर, वबशिर الصابرين ان الله مع الصابرين والله مع الصابرين, जगह जगह सबर का। ये भाई उलमा लिखते हैं कि शुक्र करना भी नेकी का काम है, मगर शुक्र तो गैर मुस्लिम भी कर लेते। अब पूछो गैर मुस्लिम, पूछो भाई कैसा है, का मालिक की मेहरबानी, भाई बोलो ना, बोलते हैं कि नहीं बोलते, ऊपर वाले की मेहरबानी। शुक्र बहुत आसान है, इसको गैर मुस्लिम भी कर लेता, मगर सबर का काम तो सिर्फ मोमिन का। अब SSC के एग्जाम के वक्त रोज अखबार में माशाल्लाह आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, एकदम झटके में आपको ऊपर ही चढ़ा दिया, डायरेक्ट सर्टिफिकेट ऐसे ही मिल जाएगा जो चाहिए। रोज पेपरों में आता है जब एग्जाम होता है, मैं बराबर टांक टांक के नजर रखता। हमारे मुस्लिम बच्चे भी फेल होते, गैर मुस्लिम बच्चे भी फेल होते, मगर 99% नहीं कह रहा हूं, 100% एक भी मुसलमान बच्चे की आत्महत्या की खबर नहीं आती कि कोई मुसलमान बच्चा नापास होने पर आत्महत्या कर। मुझे अल्लाह ताला जब भी गैर मुस्लिमों में ले जाता है तो ये बात मैं उनको जरूर कहता हूँ, मगर इशारे में कहता हूँ, खुलकर नहीं, मगर वो समझ जाते हैं ये क्या कहना चाह रहा है। मैं कहता हूँ कि क्यों हमारे लड़के लड़कियां SSC में नापास होते तो आत्महत्या करते, ओनली हिंदुओं का मजमा होता है। मैं कहा क्यों करते हैं, इसलिए कि हम एजुकेशन देते हैं मगर धार्मिक तालीम नहीं देते, धार्मिक तालीम के लिए हमारे पास एक भी पीरियड। मैं कहा स्कूल में नहीं पढ़ाया जाएगा कि मालिक का शुक्र किस तरह अदा करें, मुसीबत आ जाए तो धीरज रखना है, सबर करना है, स्कूल कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाएगा, ये खुदा का काम है, ये जो इन मदरसों में और धार्मिक स्थलों में पढ़ाया जाए।
और हमारे पास धार्मिक तालीम का वक्त नहीं। मैंने कहा इसलिए हमारे बच्चे आत्महत्या करते हैं। भाई जोर से बोलो, ठीक कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? हमारे बच्चे सब्र सीखते इन मदरसों में, ये उलमा के पास बैठे, माँ बाप नहीं सिखाते। ये अल्लाह वाले जो 10-10 साल मदरसों में घुटने टेक के अपने उस्तादों के पास, वो इनको सब्र सिखाते। शुक्र का बाब अलग है, सब्र का बाब अलग है, बार बार हर चैप्टर उनको पढ़ाया जाता है। माँ बाप की इज्जत क्या है, बड़ों का एहतराम, छोटों की रफ़क़त, अनवरों का हक, पड़ोसी का हक, रास्तों का हक, मस्जिदों का हक, खेती बाड़ियों का हक, बिजनेस हलाल और हराम उसका हक क्या है, हर चीज इन मदरसों में पढ़ाई जाती है। क्योंकि अल्लाह ने आसमानों से शरीयत इस्लाम नाज़िल फरमाई। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, ये तो दिल गुर्दा आदमी का काम है और ये सिर्फ मोमिन ही कर सकता है। इसलिए अल्लाह ताला ने सब्र का हुक्म दिया, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। वल्लाहु मअस्साबिरीन, कहीं फरमाया वबशिरिस साबिरीन, खुशखबरी सुना दो सब्र करने वालों को। भाई सब्र कब करेंगे? जब तकलीफ आए। मुसीबत, जब उन पर कोई मुसीबत नाजिल होती है तो वो अल्लाह से शिकायत नहीं करते, बल्कि अल्लाह को यूं कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, पढ़ो सब मिलकर मेरे साथ, इलैहि राजिऊन, अल्लाह हम भी आप ही के हैं और आप ही के पास लौट कर आने वाले। जहां उनकी मंजिल थी वही हमारी मंजिल। जुबान से भी कहलवाए, इंतकाल हो जाए, कोई तकलीफ आ जाए, तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ो। और फरमाया जो पढ़ेगा और सब्र करेगा, आगे क्या उनको बशारत दी है, उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, ऐसे ही लोगों पर अल्लाह की रहमतें और सकीनत नाजिल होती है। उलाइका हुमुल मुहतदून, यही लोग सीधे रास्ते पर हैं जो मुसीबतों पर सब्र। ये कोई छोटी मोटी नियामत नहीं जिसको अल्लाह सब्र की तौफीक। तो जाने वाले तो जन्नत में चले गए। हजरत मौलाना खलील अहमद साहब बलसाड़ी रहमतुल्लाह अलैह की सुबह से लेकर जब बिस्तर से उठते थे, तहज्जुद की नमाज से लेकर बिस्तर पर जाते थे, हमेशा नेकियां लूटते समेटते थे। वो मदरसा पढ़ाया, दावत और तबलीग के काम में दिलचस्पी, किताबें लिखना। आप पूछो तबलीग की किताबों के तर्जुमे क्यों मुख्तलिफ किताबों? अभी मौलाना सुना रहे थे कि जेल में लोगों को नसीहत करने जाते, सब्र की तलकीन करने जाते। ये मुझे खुद को भी मालूम नहीं था कितनी नेकियां अल्लाह ने की, मगर बहर हाल वही हुआ जो अल्लाह को मंजूर। वो तो ईमान के बड़े मजबूत थे, वो लोगों से माफी मांगते थे कि मुझसे कोई गलती आपके साथ हो गई तो माफ कर देना। उनको यकीन था कि मैं अल्लाह की जन्नत में जाने वाला। वही बात जो किसी जमाने में मियां मजहर जाने जानान रहमतुल्लाह अलैह ने कही थी अपनी वफात से पहले। वो जामा मस्जिद दिल्ली की आखिरी सीढ़ी पर बैठकर तरबूज बेचते थे। अपनी वफात से पहले लोगों से कहते थे, लोगों मैं मर जाऊं तो ये मत कहना कि मजहर मर गया। उनका नाम मजहर था। ये शेर पढ़ा करते थे, कौन कहता है, कौन कहता है कि मजहर मर गया। अगर बात पसंद आए तो सुभान अल्लाह बोलना। मेरी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, मेरे लिए नहीं, बात में कितनी जान है उनके शेर में, उस पर सुभान अल्लाह कहना। उमा ईमान कितना मजबूत था उनका, इस पर आपको सुभान अल्लाह बोलना है। कहते थे, कौन कहता है कि मत्थर मर गया, अरे दर हकीकत खुदा के घर गया। ये मत कहना कि मैं मर गया, मेरे मरने के बाद ऐसा मत कहना, कोई पूछे तो कहना अल्लाह की घर। ये ईमान बोल अंदर से ईमान बोल। मौलाना खलील साहब रहमतुल्लाह जितने भी लोग मिलते थे उनसे कहते, भाई माफ कर, अच्छी खासी बातें।
मगर अल्लाह का फैसला आ गया। हिजरत की हालत में मौत हुई, ईमान पर मौत, चेहरा तो ऐसा लग रहा था हंस रहे माशाल्लाह, ये जन्नती होने की अलामत। मैंने अभी दोस्तों से कहा कि हम लोग फानी दुनिया में हैं और वो अल्लाह की जन्नत में मजे कर रहे हैं। कहने का मंशा ये है मुसलमानों, मौत को बुरा न समझो, मोमिन की मौत अल्लाह की तरफ से हदिया, हदिया गिफ्ट, कैसे खुशी खुशी कबूल किया जाता है। मोमिन मर्द और औरत उसको खुशी खुशी कबूल करे अल्लाह के फैसले पर। हदीस सही में है कि मोमिन को जब मौत का वक्त आता है, मौत का वक्त, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल और एग्जांपल से समझाया, फरमाया मुर्गी या परिंदा या आप तोता पाल रहे हैं, फरमाया जरा सा दरवाजा खोल के देख, हदीस में है, फरमाया एक सेकंड वो अंदर रुकेगा नहीं, फरमाया इतनी तेजी से वो बाहर निकलेगा, फरमाया हदीस में उसकी तेजी ये बतला रही कि वो कैद खाने से छुटकर जन्नत की राहत में आया है, मैदान की राहत में आया है। हदीस के अल्फाज है कि परिंदा पिंजरे से निकलते वक्त जितना खुश होता है उससे 1000 मर्तबा मोमिन जब अपनी रूह छोड़ता है उससे ज्यादा खुश होता है। ईमान होना चाहिए, 1000 मर्तबा का जिक्र है। अल्लाह के बंदो जागो, मैं जो अर्ज करना चाह रहा हूं आप हजरात के साथ, ये मौत अल्लाह की तरफ से आ गया, मगर दिया है अल्लाह ने हदिया, मगर हमारी तरफ से जिस चीज का अल्लाह ने हुक्म दिया है हम उस चीज पर अमल करके, और जब अमल करके जाएंगे यानी अल्लाह के हुक्मों पर जिंदगी गुजार पर जाएंगे, नमाजों की पाबंदी, रोजों की पाबंदी, जकात की पाबंदी, हज की पाबंदी, जिस पर जो हुक्म लागू पड़ता है या जिन जिन सालों में आप पर हुक्म लागू पड़ता है, इस्लामी शरीयत तो अल्लाह ने बहुत आसान रखा है। ऐसा नहीं कहा कि पैसा नहीं हो तो भी जकात निकाल, नहीं, जिन सालों में पैसा है उन सालों में जकात देनी, जिन सालों में कर्ज आ गया, जोर से बोलो भाई, जिस साल आप पर कर्ज आ गया जकात वाजिब होगी नहीं होगी? जिंदगी में एक बार हज करना है, वो भी जब पैसा आए तो, पैसा नहीं आए तो भी नहीं जाना, कयामत के दिन नहीं पूछेंगे गरीबों को कि हज करने क्यों नहीं, मगर नमाज रोजे के मामले में किसी को माफी नहीं, उसमें मालदार को भी माफी नहीं, गरीब को भी माफी नहीं, वक्के बादशाह को भी माफी नहीं और फकीर को भी माफी नहीं, मर्द को भी माफ नहीं, औरत को भी माफ नहीं, गोरे को भी माफ नहीं और काले को भी माफ, तंदुरुस्त को भी माफ नहीं और बीमार को भी माफ नहीं। यहाँ तक हुक्म है कि खड़े होकर नमाज न पढ़ो तो बैठ कर पढ़ो, बैठ कर न हो तो सोकर पढ़ो, सोकर न हो तो इशारे से करो, मगर नमाज नहीं छोड़ो, होश जब तक बाकी रहेगा इशारे से भी नमाज पढ़ने को। हजरत मौलाना खलील साहब तो ऑक्सीजन का मास्क जो है निकाल कर भी अपनी नमाजों की पाबंदी कर, डॉक्टर लोग मना करते थे मगर उनकी तबीयत आखिरत की तरफ बहुत, फिर आपके साथ जो अहकाम है अल्लाह, बीवी का हक, शोहर का हक, औलाद का हक, पड़ोसियों का हक, जानवरों का हक, विरासत का मामला, मामलात का मामला, निकाह और तलाक का मामला, मुआशरत का मामला, जिंदगी में रहना सहना किस तरह, फिर वो खाना हो, दस्तरखान का पीना हो, सोना हो, बाजार जाना हो, कोई सा मामला हो, आप जहां भी कदम उठाओगे पूरा मजमा जोर से बोलो इस्लाम आपके आगे आगे चले। आपको देखना होगा कि यहाँ हलाल क्या या हराम, सिर्फ नमाज रोजे या तस्बीहात पढ़ लेने से आदमी मुसलमान नहीं हो जाता, ये तो इबादत का मामला। फिर आप किसी के पैसे खा जाएं, ये कौन आईपा है कि तुम्हारा ऑफिस मगजमारी नहीं करने की, क्यों? अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। अरे मुसलमानों, मिशकात शरीफ की हदीस में वाकयात हैं, आप उठाकर देखो, और भी हदीस की किताबों में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों की जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाई उम्मत को एहसास दिलाने के लिए जिनके सरों पर, और जिन्होंने उठा लिया अल्लाह के रसूल हम इनका पैसा दे देंगे, आपने फौरन उनकी जनाजे की नमाज पढ़ाई। जन्नत में जाने से रोका जा सकता है आपको अगर किसी का 5 पैसा भी खाया, जमीन दबाई होगी, मकान दबाया होगा, मकान पर कब्जे किए होंगे,
अभी तो आपको बहुत आसान लगता है मकानों पर कब्जा करना, दुकानों पर कब्जा करना, कर रहे हैं लोग। हम तो आपको नसीहत के लिए कह रहे हैं और किसी का नाम लेकर नहीं कह रहे, और सिर्फ दमन में नहीं कह रहे, दुनिया भर में कह रहे, पाक साफ रह कर जाओ, बदन पर कोई बोझ बाकी ना रहे, इस तरह जाओ मौत के, फिर मजे ही मजे करो। दुनिया के वक्त के किसी बादशाह को आराम नहीं मिलता है। बोलो ईमान से, जोर से बोलो, बेशक जो मोमिन अपने कब्र में नेक अमल की बरकत से जो है आराम से रुक रहे, वक्त के बादशाह को ऐसा सुकून नहीं मिलता। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं आप हजरात के सामने, जागो, तैयारी करके जाओ। बुखारी शरीफ में जहां कयामत की निशानियों का जिक्र आया है, वहां एक हदीस आई कि नौजवानों की मौत कसरत से बढ़ जाएगी। देख लो आप बीमारियों में, एक्सीडेंट में, कोरोना वायरस में, जिन्होंने जिंदगी की तमन्नाएं बांध रखी थी, उम्मीदें कि ये करेंगे वो करेंगे, माँ बाप की खिदमत कर रहे थे, उसमें कोरोना लग असबाब के दर्जे, बेचारे चले, दो दो एक एक बच्चे की माएं इंतकाल कर गई, बच्चों को छोड़कर थे, कितनी बच्चियां, जवान बच्चियां बेवा हो गई। हमारे एक शागिर्द हजरत मौलाना इस्माइल साहब कौसर फलाही 34 साल की उम्र में अल्लाह की रहमत में चले गए, 25 साल की जवान बीवी है, अल्लाह सबको सब्र जमील अता करे। कोई 60 साल का बुढ़ा आलिम दीन काम करे ना, उतना अल्लाह ने इतनी छोटी उम्र में उनसे काम लिया। 34 साल की उम्र ये हजरत मौलाना खलील साहब, 47 बरस की उम्र, कितना काम लिया अल्लाह, दावत तबलीग का काम, मदरसे का काम, खानकाही लाइन का काम, रिफाही काम, सब काम अल्लाह ने उनसे करवाया। मैं सिर्फ आपको ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि आप ये दुनिया की रंगीनियां भूल जाओ, है हलाल तरीके से इस्तेमाल करो, खाओ पियो पहनो, मगर इसका ख्याल रखो अल्लाह का हुक्म टूटने न पाए, वरना याद रखो कोई आपकी कब्र पर भी खड़ा नहीं। इतनी बेवफा दुनिया, ये आखिरी जमाने के मुसलमान हैं, ये मैंने आपको शुरू में कह दिया, जिनको माल से इतनी मोहब्बत है, दोस्तों से मोहब्बत नहीं होगी, उसी कब्रिस्तान से गुजरेंगे, 10 रुपए आपके नाम के लिए कोई साले सवाब नहीं करेंगे। दीनदार दोस्त होगा ना वो करें, बाकी आज की दोस्तियां कहां दीनदारी, होटलों पे खाने जाने की दोस्ती, दरिया किनारों पर ऐश करने की दोस्तियां, गरबे खेलने जाने की दोस्तियां, ये सब गंदे काम करने की, गोवा जाने की मस्तियां, 31st मनाने की दोस्तियां, यही सब दोस्तियां हैं। इल्लल मुत्तकीन अलखिल्ला यौमैदिन बादुहुम बादन इल्लल मुत्तकीन, दोस्त कयामत के, दोस्त कयामत के दिन एक दोस्त दूसरे का दुश्मन होगा। हाँ, मगर जिनका जिनकी दोस्ती दीन की बुनियाद पर होगी, तकवा सलाह की बुनियाद पर होगी, आमाल की बुनियाद पर होगी, ये दोस्तियां काम, ये दोस्तियां रखो, वरना 2-3 दिन आपके घर टोपी पहन कर आएंगे, बैठेंगे लोगों के साथ, वरना वरना भी कुछ नहीं, कुछ बैठेंगे भाई, पता चला सरफराज आया, दोस्त चला गया, ये अंदाज है लोग, आपकी कब्र पर कोई खड़ा भी नहीं। अल्लाह के बंदो, दुनियावी सारे अच्छे कामकाज के साथ अपनी आखिरत की फिक्र, आप अपना बिजनेस करो हलाल तरीके से, खेती बाड़ी करो, एजुकेशन लो, आप दुनिया भर के सफर करो, हमको कोई एतराज, मगर गंदे कामों में और हराम कामों में हाथ मत, और उसके लिए उलमा की सोहबत इख्तियार करो, अलग अलग उलमा के बयानात में बैठो, पैसा दिया है तो उनको बुलाकर दीन सीखो। नंबर 2, दावत तो तबलीग के काम में साथ दो, मकामी काम मजबूत करो, घरों में तालीम जिंदा करो, हर घर में 5-7 मिनट दीन की तालीम होनी चाहिए, 5 से 7। हजरत शेख मौलाना ज़करिया साहब नबरल्लाह बरकतहु से, अल्लाह ताला ने ये फजाइल आमाल का इतना जबरदस्त काम ले लिया है, खुद मेरे उस्ताद हजरत शेख यूनुस साहब रहमतुल्लाह ने मुझसे खुद कहा, मैं उनके साथ लखनऊ सफर में था, मुझसे कहने लगे कि मौल साहब शेख से अल्लाह ने इस किताब का अजीब काम ले लिया, इतनी मकबूल बना दी इस किताब को दुनिया भर में, दुनिया भर की जबानों में इसके तर्जमे हो।
मस्जिद में भी तालीम हो रही हो, वहां भी बैठो भाई, बोलो ने बैठोगे। किताब को ध्यान से पढ़ो, बड़ा फैज है इस किताब का। बैठो घरों में तालीम जिंदा करो, इस काम में साथ दो। देखो मैं हमेशा कहता हूँ कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो तो आप लोगों से होगा। मैं हदीस की किताब लेके पढ़ाने बैठता हूँ, आप मेरी जगह बैठोगे तो कीड़े मकोड़े के सिवा कुछ नहीं दिखेगा। बोलो भाई दिखेगा, इसके अलावा कुछ दिखेगा? जोर से बोलो ना, दिखेगा? ज्यादा वो काम आप नहीं कर सकते। खान का ही बुजुर्गान दीन जो काम कर रहे दिल की इस्लाह, वो भी आपसे नहीं होगी। अब एक काम रह गया जो पूरी उम्मत कर सकती है, ये दावत तबलीग। ये सबके लिए अल्लाह ने आसान कर दिया। बोलो भाई खान का ही काम कर सकते हैं आप, बुजुर्गों वाला? वो नहीं, ज्यादा एक ही काम है दावत तबलीग वाला काम, हर मुसलमान करे। जोर से इंशाल्लाह बोलो, पूरी मस्जिद गूंजनी चाहिए। फिर देखो अल्लाह ताला आपसे कितना काम। ये दूसरा काम। तीसरा काम, किसी अहले दिल के हाथ पर बैत होकर हर मुसलमान अपने दिल की सलाह। और नंबर चार, उलमाए हक की किताबें पढ़े, टाइम निकाल निकाल, जो भाषा आप जानते हैं, जो जुबान जानते हैं, गुजराती हो, हिंदी हो, बंगाली हो, बिहारी हो, कोई भी, उलमाए हक की किताबों का मुताला आदमी को सफर में, हजर में हमेशा होना चाहिए। तो फिर इंशाल्लाह जितना आप दीनी माहौल में रहोगे ना, आपकी दुनिया भी आबाद होगी और आपकी आखिरत भी आबाद। और देख लो आखिरी बात, मैं तो यहाँ सिर्फ दुआ कराने के लिए आया, मकसद हासिल हो जाता 10-15 मिनट बयान करके। मगर अभी खुर्शीद भाई ने, मौलाना साजिद साहब ने, के दोस्तों ने बुलाया, कहेंगे मौलाना कैसे ही चले गए। तो मैं हल्का सा ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि अब दुनिया टूटने वाली, कान खोल के सुन लो, और यकीन ना आए तो मैं तो साफ कहता हूँ, साफ, कि अल्लाह से इस्तिखारा करके पूछ लो, यकीन ना आए मेरी बातों पर और मेरी दलीलों पर। चंद बरस बाकी, चंद बरस। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, तिर्मिजी की हदीस है, ला तकूमु सा हत्ता तुकसिरु सलासा। फरमाया कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी, हत्ता कसूरत ज़लज़ला औ कमा क़ाल, जब तक कि ज़लज़ले बहुत ज्यादा दुनिया भर में फैले। आप लोग जो दुनिया पर खबरें रखते हैं, जरा पूरे मजमे में से जबरदस्ती मत बोलना, नहीं बोल, नहीं खबर हो तो बोलना ही मत, ईमानदारी से कहो। जो हजरात देख रहे हैं सोशल मीडिया पर या अखबार में या टेलीविजन में, सब बताओ दुनिया में इस वक्त जलजले हो रहे हैं, नहीं हो रहे? जोर से बोलो भाई, हो रहे? पूरी कायनात में हो रहे। अभी पिछले हफ्ते वेरावल में 5 झटके हुए और लोग भागम भाग कर कचबूज में हुए। उसके बाद ये 4 दिन हुए, ज्यादा दूर नहीं, ये 4th दिन चल रहा है। ये पालघर में हुआ, उमरगाम में हुआ, अखबार में भी आता, गुजरात के अखबार, पालघर उमरगाम। और जुमा की सुबह को हुआ, जुमा की सुबह को अफगानिस्तान काबुल वगैरह में 5.3 का अखबार वाले ने लिखा था। दूसरे दिन शनिचर को, जुमा के दिन सुबह हुआ 5.3 का, गुजराती में क्या लिखा था कि अफगान काबुल अफगानिस्तान ना काबुल में थैला धरती कब थी, क्या जुमला लिखा था, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जरा पानी पिला, जीव पकोड़े बंदा। ये याद नहीं आ रहा, जीव पड़े के बंदा है, यानी लोग बहुत ज्यादा खौफजदा हो गए, डर गए। 5.3, अच्छा ईमानदारी से बतलाओ, 8 महीने पहले, गुज़िश्ता साल की बात कर रहा हूँ, 8 महीने हुए, अल्लाह ने पूरे गुजरात को जोर से जवाब तो हिलाया था कि नहीं? बोलो भाई जोर से, घबराओ नहीं, अभी नहीं होगा, पूरी धरती कांप रही है, पूरी धरती। अभी मैं रास्ते में से देख कर आया और अभी ये आपके लिए मंगवाया मैंने, चार्ज में रखा था, आज में रखा था। मैं आपको सिर्फ ये बतलाना चाहता हूँ कि मैंने असर के बाद देखा था, आज 92 जलजले पूरी कायनात में असर के वक्त हो गए, 92 के करीब। रात को 12 बजे पूरा रिकॉर्ड आता है, गुज़िश्ता कल 213 थे पूरी कायनात में, 213 गूगल पर आ ही जाता है, गूगल पर
24 घंटे में 200 के करीब जलजले हो रहे हैं। 24 के ये रोज की खबर है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इज़ा कसरत अल-किज़्ब वल-खम्र वल-मैसिर वल-फ़ाहिश वल-खम्र वल-रिश्वा वल-ज़िना वल-ज़ुल्म वबादह सनवात अस-सलासे तूफान अल-बिहार वतुलू अश-शम्स मिन मग़रिबी। जूर शराब जुआ नाच गान धोखाबाजी लाच रिश्वत जुल्म जीनाकारी आम हो जाए। आपका दमन तो अड्डा है दरिया किनारे। अल्लाह ताला आपकी नस्लों की इन सारे गुनाहों से हिफाजत करे। उधर जाने का ही नहीं, न जाओ तो अपने महरम को या किसी को साथ लेकर जाना। अकेले मत जाइयो, बीवियों को साथ लेके जाइए तो फिर हिम्मत नहीं होगी कोई गलत काम करने। दरिया पर घूमना हराम नहीं, असबाबे से साथ रखो, अकेले मत जाओ ये गुनाह करने के असबाब पैदा। अल्लाह ताला जीना के ख्याल से भी हमारी हिफाजत करे। चुटकियों में लोग जीनाकारियां कर रहे, अखबार वाले लिख रहे हैं जो अखबार आप पढ़ते वो मैं पढ़ता हूं। अखबार वाले कह रहे हैं कि निकाह का पलड़ा हल्का हो गया और जीनाकारी का पलड़ा भारी हो गया। और दलील क्या दे रहे हैं मीडिया वाले कि जो शादीशुदा मर्द और औरतें हैं वो भी जीनाकारियों में मुबतला हो। अब देखो शनिचर इतवार की पार्टियां शहरों में दरिया किनारों पर यही धंधे होते हैं। इसलिए मैं कहता हूं कि एक दुआ दुआ में ये शामिल कर लो कि अल्लाह जीनाकारी तो बहुत दूर, आमीन कहो अल्लाह जीना के ख्याल से भी बचे। ये कोई छोटी मोटी दुआ नहीं। इसलिए कुरान में कहा ला तक़रबु ज़िना इन्नहु कान फाहिशा वसा सबीला। ज़िना के करीब भी न जाओ, गंदे चैटिंग न करो औरतों के साथ, ये सब कुर्बे ज़िना, किसी के नंबर मत लाओ। इन्नहु कान फाहिशा वो बहुत फहश और गंदी चीज है, वसा सबीला बुरा रास्ता है जो जहन्नम में ले। ये उलमा बैठे आप इनको पूछो, कुरान पाक में जहां भी जीनाकारी का जिक्र आया है वहां जहन्नम का जिक्र। ये खास सुन लो कान खोल कर, वो जहन्नम में जाए जीना अगर तोबा नहीं की तो। इसलिए कुरान ने आगे कहा इल्ला मन ताबा, हाँ मगर जिसने तोबा कर ली। तोबा कब कर ली? जवानी में तोबा कर ले, जीना का ताकत है और फिर जो है तोबा कर। बुढ़ापा आ गया काम का नहीं रहा, अब तोबा किस काम? अब तो ताकत ही नहीं तेरे पास, जवानी के दिन चले गए। तोबा इसका नाम है कि आदमी जीनाकारियों से जवानी में तोबा। और दो इस तोबा इसको कहते हैं कि दोबारा उस गुनाह का ख्याल भी ना आए, उसको बुरा समझे, दूर भागे तो समझो कि आपकी तोबा। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इज़ा तलअतिल अर्ज़ु बिल मआसी फअंज़लल्लाहु अल-बलाअ वल-वबा। इब्ने माजा की हदीस में आई या नसई की है इस वक्त याद नहीं रहा। फरमाया जब जमीन पूरी गुनाहों से भर जाएगी तो अल्लाह ताला बलाएं और वबाएं नाज़िल करेगा। अब एक चक्कर हॉस्पिटलों का लगा के देखो, बंबई की, नवसारी की, वलसाड़ की, दमन की, कोई भी बड़ी बड़ी हॉस्पिटलों में जरा चक्कर लगा के। और ये कोरोना वायरस के जमाने में अल्लाह ऐसे मंजर उम्मत को दोबारा न दिखा। बेचारे कितने लोग शहीद हुए, अल्लाह उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ आप हजरात के सामने, आप सलासम ने फरमाया कि जमीन गुनाहों से भर जाएगी तो फिर अल्लाह ताला जलाजिल तो शुरू करेंगे, टाइम में से बरकत भी उठा ली जाएगी। टाइम में से आप देखो हदीस मिश्कात में है अस्सनतु कश्शहर वश्शहर कल उस्बु वलउस्बु कल यौम वलयौम कस्सा वस्सा कद दकीका वकमा कल। एक बरस एक महीने के बराबर हो जाएगा, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन में दिन, घंटे में घंटा, मिनट में मिनट, सेकंड। ईमानदारी से जवाब देना, जोर से बोलो, जोर से जवाब दो, टाइम में बरकत है। आप आइंदा इतवार को याद करना, ऐसा लगेगा एक दिन की तरह आगे आगे चलो। आप अभी हम रमजान की राह देखते, रमजान आकर निकल गया, ईद गई और उसके बाद ये बकरीद भी आ गई, अभी कल तो गई और ज्यादा अल्लाह ताला समेट रहा है। ऐसे ऐसे समेट समेट समेट
और अचानक फिर जब आखिरी वक्त आएगा तो दुनिया को थराम से गिरा से गिरा से गिरा से गिरा से गिरा। हदीस सही में युक्तदुल इल्म बिकब्ज़िल उलमा, कयामत की निशानियों में इल्म को उठा लिया जाएगा आलिमों के उठा। मुसलमानों, इंटरनेशनल उलमा की बात कर रहा हूँ जिनका नाम था इलाकों, जिनसे अल्लाह ने दीन की बड़ी खिदमतें ली। एक बरस में 300 उलमा के नाम चले गए, 300 एक बरस में, एक दो की बात नहीं, बड़े बड़े मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन। दारुल देवबंद के 10 मुहद्दिस चले गए एक बरस में, 10, जिनके लिए ये लगता नहीं था कि ये चले जाए, चलते फिरते। लखनऊ में, मजाहिलुम सहारनपुर में, इतने इदारे बड़े बड़े उलमा चले। मौलाना शाहीन जमाली चले। अल्लाह ताला इन सबको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। वो तो बेशक शहीद हो। अब सलासम की हदीस है कि निमोनिया की बीमारी जिसको आजकल कोरोना वायरस ने नाम दिया कोविड-19, फरमाया मम्मा तफी जातिल जंब फहु शहीद। इसको जातुल जंब कहते हैं, फेफड़ों की बीमारी। इसमें आदमी को सांस लेने में तकलीफ होती है, बड़ी दिक्कत होती है। अल्लाह ताला इस बीमारी से हिफाजत करे। मगर आ जाए, हदीस में फरमाया वो शहीद है, और शहीद के लिए कुरान कह रहा है मिनन नबीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन। सालिहीन से भी ऊपर का दर्जा है, नबियों के बाद नीचे दर्जा आ रहा है। और सही हदीस में नबी के बाद अगर किसी की रूह को फौरन जन्नत में घूमने की इजाजत मिलती है तो फरमाया शहीदों की। ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं, ये सब शहीद। बहरहाल बात खत्म कर रहा हूँ, ये सब कयामत की निशानी। गूगल पर ये उलमा के नाम सब अरबी जानते हैं। शेख माहिर अल मुईकली हफिज़हुल्लाह, हरम शरीफ के इमाम है मक्का मुअज्जम, उनका खुतबा सुनने जैसा है जो 2 साल पहले अरफात के मैदान में था। वो कसम खा कर कह रहे हैं कि कयामत की बड़ी निशानियां ज्यादातर खत्म हो गया और उम्मत गफलत में सो रही है। अभी टाइम नहीं है तो वक्त बहुत ज्यादा हो गया। मैं सिर्फ इशारा करना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के बंदो जागो, कयामत करीब। मैं इतना ही कहता हूँ और कुछ नहीं। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ फुला साल को कयामत आ रही या फुला तारीख को आ रही। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, उम्मत को जगा रहा हूँ। कुछ लोग गलत मानव लेते हैं कि मौलाना लोगों को डराते हैं। भाई डराने वाला तो अल्लाह, भाई जोर से बोलो कौन डरा सकता है, अल्लाह डरा। मैं तो आपको जगा रहा हूँ, जोर से बोलो भाई क्या कर रहा हूँ, सोतों को जगा रहा हूँ कि जागो और हालात सुधारो वरना हालत खराब हो जाएगी। कयामत का दिन बहुत करीब है। आगे चलो, एक 2-4 मिनट में बात खत्म करता हूं। इधर कुरान और हदीस पर तो हमारा ईमान ही, मगर आपको नई चीज बतला रहा हूं। रात दिन आज का मुसलमान साइंस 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 टेक्नोलॉजी कर रही। अब ये साइंस वाले कयामत के बारे में क्या कह रहे हैं वो सिर्फ मुझे आपको सुना। देखो ये नीट इंग्लिश में है, न्यू दिल्ली का अंग्रेजी अखबार है टाइम्स ऑफ इंडिया। इस वक्त इंडिया में सबसे ज्यादा छपने वाला ये पेपर, मैं जब सहारनपुर पढ़ता था उस जमाने में 32 लाख के करीब छपता था। 30 साल हो गए, अभी तो ये करोड़ तक पहुंच गया। उस वक्त हमने पूछा था उसकी ऑफिस में जाकर, आप देख लीजिए ये अब क्या कर रहे। इसमें साइंसदान जो नए हवाले नासा के साइंटिस्ट, ये कयामत के बारे में क्या कह रहे हैं वो मैं जरा हल्का सा पढ़ दूं, ये तो बहुत लंबा है। ऊपर हेडिंग लगाया है नासा वार्निंग एस्पेक्ट्स, एक्सपर्ट सेज दिस इज द लास्ट चांस। नासा के एक्सपर्ट साइंटिस्ट कह रहे हैं कि इंसानों को दुनिया में खुदा की तरफ से आखिरी चांस मिला है, अपने धर्म के मुताबिक जो करना हो कर लो, दुनिया को कोई बचा नहीं पाया, लास्ट चांस। और तारीख बता दूं, टाइम्स ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली जून 25 तारीख को ये छपा है। और अंदर भी ये बार बार लिखा है, डॉक्टर हेंसन करके हैं जो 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 सबके डायरेक्टर है
पूरे स्पेस साइंस के, वो कह रहे हैं कि ये हिलता रहता है। ये अल्फाज देखो, डॉक्टर हेंसन सेड कांग्रेस दैट द वर्ल्ड हैज लॉन्ग पास्ट द डेंजरस लेवल। कह रहे हैं कि दुनिया खतरनाक लेवल से इस वक्त गुजर रही है, आप सोच लो। और आगे लिखा है दिस इज द लास्ट, एक दूसरे अखबार में है वो, यहाँ मेरे पास, मैं आज ढूंढ रहा था, मगर टाइम्स ऑफ इंडिया के हवाले से लिखा है कि साइंटिस्ट सेज दिस इज द लास्ट एंड फाइनल कॉल टू ऑल मैनकाइंड फ्रॉम गॉड। खुदा की तरफ से इंसानों के नाम आखिरी कॉल आ चुका। आखिरी कॉल का मतलब क्या, मैं आपको समझाऊं। आप एयरपोर्ट पर गए, आपका बोर्डिंग पास निकल गया, वह टिकट है आपका, ये अब किस सीट के साथ आप बैठ जाओ, तैयारी है, 10 बजे फ्लाइट उड़ने वाला, आपको आधा पौन घंटे पहले बुलाते हैं। आप नहीं गए ना तो एयरपोर्ट पर अनाउंस होगा कि ये पैसेंजर कहाँ, भाई जोर से बोलो ना, होगा कि नहीं होगा। और बिल्कुल अभी नहीं गए तो लास्ट मरहले पर कहेंगे दिस इज द लास्ट कॉल, ये आखिरी कॉल, अब दोबारा कॉल नहीं करेंगे, दरवाजा बंद होगा, जवाब दे। ये साइंटिस्ट अभी नई खबरें दे रहे कि खुदा की तरफ से आखिरी कॉल आ चुका। आगे चलो, हदीस में है कयामत की निशानियों में कि जब कयामत बिल्कुल करीब आ जाएगा, बिल्कुल करीब, ने लिखा है बड़ी निशानियां जब शुरू, लम तक अदरू यलमोमिन तक दिन, मोमिन का कोई ख्वाब झूठा नहीं। ऐसे भी इशारा करता चलो, कोई शहर ऐसा खाली नहीं होगा, क्योंकि मैं मुसाफिर आदमी, आपके दमन में भी लोगों ने सूरज से, सूरज के पश्चिम से निकलने के ख्वाब देखे, आपके दमन, आपको लोग कॉल नहीं करेंगे, मुझे करेंगे आप। ये कयामत की निशानियों पर मैं ज्यादा बोलता हूँ, लोगों की गालियां भी मैं ही खाता हूँ, क्योंकि मौल साहब आवे थे कयामत की बात तो काटे जाए, मुझे तो कोई नहीं कहता, अंदर अंदर बातें कर। तो मैं यूं कहूँ कल से कि भाई कयामत नहीं आने वाली है, मस्तियां करो, ऐसा कहूँ बोलो, चलो अब जिम्मेदार है, जो हो रहा है वही कह रहा हूँ, पूरा मजमा जवाब दो, मेरी कोई बात गलत है, जो हो रहा है वो बतला रहा हूँ मैं आपको, अब हालात ठीक नहीं है। जो सूरज पश्चिम से निकल गया तो तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है। ज्यादातर मुसलमान ख्वाब देख रहे हैं कि सूरज पश्चिम से निकल रहा, अभी ज्यादातर लोग यही ख्वाब देख रहे हैं। मौलाना यहिया साहब है वालोड में, आलिम दीन है और दावत तो तबलीग के कीड़े समझे जाते हैं वहां। उन्होंने ख्वाब देखा कि मैदान हशर कायम हो और मैं खुद नंगे बदन हूं और मैं अपने रिश्तेदारों को ढूंढ रहा हूं, और कहा सबकी बारी है, मेरी पूछताछ की बारी की तैयारी, अल्लाह को गवा रख कर कहता हूं। उन्होंने उनके एक रिश्तेदार को कहा कि मौलाना का नंबर मेरे पास नहीं, आप लोग कहते रहते हैं कि हमारा बहुत ताल्लुक है, तो आप मौलाना से कांटेक्ट करा दो और मेरा ये ख्वाब सुना। तो मैंने कहा कि बिल्कुल करीब है, हशर के मैदान में आने की बिल्कुल तैयारी। बहुत लोग थे, बड़ौदा से एक नौजवान को ख्वाब आया कि पूरी दुनिया लाइन में खड़ी है और मेरी मेरी बारी आई, मैं बहुत डरता था और अल्लाह ताला ने पास कर दिया और जन्नत में दाखिल कर दिया। अल्लाह हम सब का भी मामला आसान, आप कुछ भी करो कुछ होने वाला नहीं, दुनिया खत्म होने वाली है और कयामत के दिन पूरा मजमा जोर से बोलो बेशक वही अल्लाह दोबारा जिंदा करने वाला। हम लोग तो ये साइंटिस्ट लोग हैं ना, मैं तो मुसलमानों को कहता हूँ कि ये साइंटिस्ट लोगों से भी हम उनसे भी बड़े साइंटिस्ट, क्योंकि साइंस वाले तो सिर्फ इतना ही कहते हैं कि दुनिया खत्म हो जाएगी, वो आगे कयामत के दिन दोबारा जिंदा होने पर जोर से बोलो ईमान। तो अब हम लोग ईमान रखते हैं तो उनसे बड़े साइंटिस्ट हुए कि नहीं, बोलो ना भाई जोर से, हम उनसे बड़े साइंटिस्ट, उनके पास तो ईमान ही नहीं, वो तो जो नजर आ रहा है मशीनरियों पर वो देख रहे हैं। अभी दिव्य भास्कर पेपर में लिखा था रमजान से पहले, मगर कौन पढ़ता है पेपर में, मुसलमान क्या पढ़ता है मालूम है, कि आप रे एसएससी में पास थे नंबर को आओ, जो बारहवीं में कई आयो, अजय चिकन नो भाव शू पेड़ो, अजय कपास नो भाव शू पेड़ो, पहले ये देखते अंदर का पेपर। अंदर दिव्य भास्कर में हेडिंग आया था कि सावधान, सूर्य पश्चिम की दिशा निकलवानी तैयारी, और नीचे लिखा था कि न्यासा के साइंटिस्ट कह रहे हैं कि सूरज और पश्चिम की दिशा के बीच में बाल के बराबर जगह बाकी रह गई, ये लोग कह रहे हैं हमको नजर आ रहा है।
और वो नीचे लिखा था कि कितने बरस में ये टन लेकर पश्चिम से निकलता है, ये तो सूरज वाला ही जान सकता है, यानी अल्लाह। अब आप अंदाजा लगा लो, अब जो मुसलमान ख्वाब देख रहे हैं सूरज पश्चिम से निकल, ख्वाब देखने से कोई वली नहीं बन जाता। मैंने भी चंद ख्वाब देखे थे, उसके बाद कयामत की निशानियों पर बोलना शुरू कर, इसलिए कोई गफलत मत रहना कि मैंने कयामत का ख्वाब देखा लिहाजा वलीउल्लाह बन गया। ख्वाब तो अल्लाह ताला हर मोमिन को बतला, और आपको इसलिए बतलाते हैं कि आप उम्मत को जगाएं। जोर से बोलो, आप उम्मत को जगाएं। मैंने 2007 में पहला ख्वाब देखा था, जुमे की रात थी, मैं दिन दुनिया ऑफिस पर सोया था, मेरा अल्लाह गवाह वो सुन रहा, मैं झूठ बोलूं, सूरज पूरब से निकला, ऐसा पूरा सूरज धीमे धीमे पूरा सूरज मैंने पश्चिम की दिशा में ऐसे जाके चिपकते हुए, ये मेरा पहला ख्वाब है। दूसरे दिन जुमा था, मैं समझ गया, हम लोग हदीस पढ़ाते हैं, मैं समझ गया कि बड़ी निशानियां कभी भी जाहिर, 2007 की कह रहा हूं, 2008 में दिसंबर के करीब साइंसदानों ने ऐलान किया, डेढ़ बरस के बाद ये दुनिया टूटने वाली है। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ, और दूसरा एक ख्वाब मैंने देखा था, मस्जिद नबवी, रात का सख्त अंधेरा, सख्त अंधेरा, और बिल्कुल आसमानों पर रात का मंजर जैसे चमक रही, ऐसे चमक रही। ये आपको जगाने के लिए कह रहा हूं, और मैं पहले ही कह चुका हूं आपको, जोर से बोलो कि ख्वाब देखने से कोई आदमी वली बनता, ये तो अल्लाह ताला आपको इसलिए बताता कि आप उम्मत को जगाएं। मस्जिद नबवी है आपका, गुंबद मुबारक है, गुंबद खजरा, और उस पर एक चौड़ी पट्टी जा रही है, इतनी चौड़ी, और उस पर लाइट फ्लैश मार रही है, ऐसे लाइट, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ, उस पर अरबी में लिखा था, जाअत यौमुल क़ियामा, क़यामत का दिन करीब आ गया, उसके बाद पूरी दुनिया को मैंने टूटते हुए, ये वलसाड़ की बात कर रहा हूँ, इनके वलसाड़ से मौलाना हुज़ैफ़ा साहब वगैरह आए, बड़े टाइवार में मैं जहाँ ठहरा था, पर्चे लगते हैं तो खबर हो जाती कि फला मौलाना का बयान है, तो उनके घर में से मस्तूरात को पता चला होगा कि ये मौलाना जब भी आते हैं कयामत के, तो उनकी घर की जवान बेटी ने ख्वाब देखा, तो मेरे आने से पहले मैं जिस घर में ठहरने वाला था, वो लड़की अपनी माँ के साथ आकर वो हाजी साहब को कह कर गई कि मौलाना आए तो मेरा ये ख्वाब सुना दे। वो बलसाड़ की लड़की ने ख्वाब देखा कि आसमानों पर रात अंधेरा है, और लाइट फ्लैश मार रही, और दो लाइन में गुजराती में लिखा है, पहली लाइन में यूं लिखा है, लोगों ने कही दो, और दूसरी लाइन में लिखा था कि कयामत बहुत करीब आ गई। क्या ये सब मुसलमानों के ख्वाब झूठे? अल्लाह के बंदो जागो, हालात दुनिया के ठीक नहीं, अल्लाह ताला मेरे और आपके बैठने को कबूल फरमाए। अब मुझे वादा करके जाओ, मैंने तो 10 मिनट 15 मिनट ज्यादा ले लिया, वादा करके जाओ इंशाअल्लाह अजीज, आप इस दुनिया के हलाल कामकाज के साथ जरा पूरा मजमे में से जोर से आवाज, अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर अमाल की तैयारी के साथ जोर से इंशाअल्लाह कहो कि दुनिया के हलाल कामकाज के साथ आखिरत की जोरदार और जन्नत की, बोलो जोर से इंशाअल्लाह, जोरदार तैयारी करेंगे। अल्लाह ताला मेरे और आपके बैठने को कबूल फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक ऐलान है, ये मौलाना राजस्थान से आए हैं, ये मदरसा हमारी मातहती में चल रहा है, मैं इनके मदरसे में जलसे में भी गया, मदरसा काशिफुल उलूम हुसैनिया, यहाँ तकरीबन 200 तलबा इस वक्त बुला लिए गए हैं, और मैं आप हजरात से ये कहना चाह रहा हूँ कि बहुत गरीब इलाका गुजरात हमारा, अल्हम्दुलिल्लाह आसुदा इलाका है, अल्लाह का बहुत बड़ा हिस्सा, अल्हम्दुलिल्लाह तो कहो, अब वहाँ जाओ गुरबत तो आपको पता चल, गांव गांव लाइटें नहीं, गांव गांव लाइटें, तो बहुत गुरबत के इलाके से ये मौलाना आए हैं, और वहाँ अभी कुर्बानी का भी मौसम है, जानवर की कीमत 9,100 है, और कुर्बानी की एक हिस्से की कीमत 1,300 है, मैं खुद भी अपना जानवर इनको देता हूँ, अल्लाह के घर में बैठा हूँ। दूसरी बात, आप हजरात इनके मदरसे में भी ज़कात सदकात और खैरात से इमदाद कर सकते हैं, बस अब दुरूद शरीफ पढ़ लें और दुआ कर लें, खासकर हजरत मौलाना खलील अहमद साहब नवरल्लाह मरकदहू बलसाड़ी के लिए दर्जात की बुलंदी और जन्नतुल फिरदौस।
में आला मकाम के लिए दुआ फरमाए और अल्लाह ताला इनके सब घर वाले जितने भी रिश्तेदार हैं, भाई बहन हैं, बीवी हैं, बच्चे हैं मौलाना के, अल्लाह इन सबको सब्र जमील अता फरमाए। और अखीर ये दमन वालों को कहता हूँ कि मौलाना मरहूम की बीवी, उनके बच्चे, ये बहुत बड़ी नेकी का एक जरिया है। अकलमन को इशारा काफी है। मौलाना मरहूम हो चुके हैं, मुझे कहना अच्छा भी नहीं लगता है, मगर अच्छे लोग जिनको अल्लाह ने माल दिया है, इनके बच्चों की दीन और दुनिया की तालीम पर आपका पैसा खर्च होगा। हदीस पाक में इरशाद फरमाया गया है कि बेवाओं को मदद करने वाले और उनकी इमदाद करने वाले, बाज रिवायात में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों उंगलियां मुबारक साथ करके फरमाया कि मैं और उनकी मदद करने वाले जन्नत में साथ साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की हदीस में है, बेवा औरतों का सामान उठाकर आपने कंधों पर उनके घरों तक पहुंचा। अल्लाह पाक हमें ये नेकियां लूटने की तौफीक अता फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر له وارحمه وسكنه في الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم بدل سيئاته بحسناته بفضلك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين اللهم هب له مقاما عاليا في أعلى عليا بفضلك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين اللهم هب له مقاما عاليا في أعلى عليا على صبره على صبره بفضلك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مغفرت فرما، ہماری عمروں میں برکت عطا فرما، نیک اعمال کے ساتھ، تندرستی کے ساتھ، اے اللہ دین کا کام کراتے ہوئے گناہوں سے بچاتے ہوئے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے عمر میں برکت عطا فرما، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ اللہ آج ہماری مجلس میں سونا سونا لگ رہا ہے، جب بھی میں اس زمن میں آتا تھا تو حضرت مولانا خلیل صاحب رحمت اللہ علیہ ضرور حاضر ہوتے تھے۔ اے اللہ مرحوم کی تو مکمل مغفرت فرما، اے اللہ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرما، اے اللہ ان کی مکمل مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اے اللہ آپ ان سے پوری طرح راضی ہو جائیں، آپ ان سے پوری طرح راضی ہو جائیں۔ مولانا کی مدرسے کی لائن کی خدمت، دعوت و تبلیغ کی لائن کی خدمت، جیل کی لائن کی خدمت، رفاہی کاموں کی لائن کی خدمت، اور اے اللہ خانقاہی لائن کی خدمت، جو بھی آپ سے نیک کام ہوئے ہیں اللہ آپ ان کو اپنی جناب میں شرف قبولیت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ جانے والے تو جنت میں چلے گئے، مولا یہ خود خوش ہو جائیں ایسا درجہ آپ انہیں عطا فرما۔ اے اللہ تیرا بہت نیک بندہ تھا، تیرا بہت نیک بندہ تھا، یہ سارے لوگ گواہی دیتے ہیں۔ اے اللہ آپ نے خود فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، انتم شہداء اللہ فی الارض، تم اللہ کے گواہ ہو زمین پر۔ اے اللہ یہ سب گواہی دیتے ہیں کہ وہ بڑے نیک آدمی تھے۔ اے اللہ تو ان کے درجات کو بلند فرما، ان کو بہت خوش فرما دے، ان کے گھر والوں کو اور رشتہ داروں کو، اے اللہ دوست احباب کو، ہم جیسے گنہگاروں کو، ان کے بارے میں اچھے خواب سے تو مالا مال فرما اور گھر والوں کو خوش فرما دے۔ الہ العالمین جتنے بھی لوگ اس بیماری میں شہید ہو گئے، حضرت مولانا اسماعیل صاحب کا اثر، اسی طرح حضرت مولانا خلیل احمد صاحب بلساڑی، نور اللہ مرقدہم، اے اللہ یہ دونوں اور جتنے محدثین مفسرین، چاہے وہ دیوبند کے ہو، انڈیا کے ہو، کہیں کے بھی ہو، اے اللہ ان سب کو شہیدوں کا درجہ عطا فرما۔ اے اللہ ان سب کو شہیدوں کا درجہ عطا فرما، اے اللہ تو ان سب کو شہیدوں کا درجہ عطا فرما۔ الہ العالمین، اور اے اللہ جن کے گھروں میں لوگوں کا انتقال ہوا، اللہ وہ جانے والے تو جنت میں جا چکے مگر اب گھر والوں کو، بیوی کو، بچوں کو، بھائی بہنوں کو، رشتہ داروں کو، سب کو صبر جمیل عطا فرما۔ اے اللہ سب کو صبر جمیل عطا فرما، الہ العالمین سب کو صبر جمیل عطا فرما۔ مولا آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں جن پر گزرتی ہے وہ کیا گزرتی ہے، اپنے فضل و کرم سے سب کو صبر جمیل اور اجر عظیم عطا فرما۔ اے اللہ ان جانے والوں میں ہماری والدہ محترمہ بھی تھی،
जिसने 42 साल तक तेरे दीन की खिदमत एक मदरसे में दी, बच्चियों को कुरान पाक और बहिश्ती जेवर पढ़ाया दीवा गांव में। ए अल्लाह उस बेवा औरत की तुर्बत पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमा। ए अल्लाह 32 साल की उम्र में वो बेवा हो गई थी, हमारे लिए उन्होंने जवानी कुर्बान कर दी, कपड़े सी सी कर हम लोगों को बड़ा किया और दीन और दुनिया की तालीम से माला माल किया। अल्लाह आप अच्छे से जानते हैं मैं इंग्लिश पढ़ना नहीं जानता नहीं चाहता था, तो अभी वो धक्के मार मार कर मुझे इंग्लिश स्कूल में भेजती थी। ए अल्लाह और उसी की बरकत से आज इंग्लिश भी पढ़ाऊं उस बेवा औरत की बरकत से। दीन तो पढ़ाया ही पढ़ाया, दुनिया भी उसने पढ़ाई कि ये अंग्रेजी पढ़ेगा तो ये दीन के काम में इस्तेमाल करेगा। अल्लाह उस वक्त खबर नहीं थी कि उसकी निगाहें कितनी दूर रस्ती। ए अल्लाह उस बेवा औरत की कब्र पर तो करोड़ों रहमतें नाजिल फरमा। अल्लाह उसको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। एक दिन भी कभी चलने फिरने में मोहताज नहीं हुई, आखिरी सांस तक वो चलती फिरती रही। या भी का करम है कि 86 साल की उम्र में भी एक दिन भी कभी वो किसी का हाथ का सहारा नहीं ली। ए अल्लाह उस औरत से खूब राजी हो जा। ए अल्लाह इनका हशर नबियों के साथ सिद्दीकीन और शहदा के साथ फरमा। हजरत मौलाना खलील साहब, हजरत मौलाना इस्माइल साहब कौसर, इन सब का हश्र भी तू नबियों के साथ सिद्दीकीन शहदा और साहिबीन के साथ फरमा। इलाहुल आलमीन तू हम सब से राजी हो जा। अब कयामत बहुत करीब आ गई, उम्मत को जागने की तौफीक अता फरमा। जो साइंस वाले कयामत का मजाक उड़ाते थे, अल्लाह वो भी आपकी जबान में आपकी जबान बोलने लगे हैं। अब दुनिया वालों का आखिरी चांस है। ए अल्लाह तू उम्मत को आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। हम सब की कब्र की मंजिल को आसान फरमा। हमारे माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, परदादे परनाने, परदादियाँ परनानियाँ, भाई बहन, भांजे भांजियाँ, भतीजे भतीजियाँ, जिसका भी इंतकाल हुआ इस बीमारी में या कोई और बीमारी में, ए अल्लाह तू उन सबको शहीदों का दर्जा अता फरमा। मौला इन शहीदों को जन्नत में आला मुकाम अता फरमा। मौला बहुत लोग मर गए और आपके नाम पे जाने दे दे, ये कोरोना वायरस की बीमारी अल्लाह अगर आपकी तरफ से है तो ये मंजूर है, और अल्लाह ये दुनिया के वक्त के बादशाहों के फितने हैं तो अल्लाह इनके फितनों से हिफाजत कर। अल्लाह ये लोग तो गैब की खबरें बयान करने लगे हैं कि अक्टूबर में दूसरी लहर आने वाली है। अल्लाह गैब की खबर तो आपकी सिफत है। अल्लाह हमको डर लगता है यही ये लोग 5G नेटवर्क की लहरें ना छोड़ते हों और उम्मत को तबाह कर रहे हो मारने की। ए अल्लाह इनके फितनों से उम्मत की हिफाजत फरमा। जो शहीद हो गए उन्हें शहादत का दर्जा अता फरमा। इनके घरों में बिचारों ने झटके खाए अपने घर के मरने वालों पर, ए अल्लाह उनके सब्र को कबूल फरमा। सबको सब्र जमील अता फरमा, अजर जजील अता फरमा। ए अल्लाह बे औलादों को नेक साले तंदुरुस्त खूबसूरत और दीनदार औलाद अता फरमा। परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा। जिनको जो तकलीफ है अल्लाह, लोग हमसे दुआओं के लिए कहते हैं, मौला वो हमसे नहीं कहते, वो तो आपसे कहते। अल्लाह इनकी हर मुराद को, दीली मुराद को पूरी फरमा। इन्हें दुनिया में भी चमका दे, इन्हें आखिरत में भी चमका दे। हमारी औलादों को दुनियावी तालीम में भी कामयाब फरमा, दीनी तालीम में भी कामयाब फरमा। आखिरत की तैयारी की और जन्नत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह कयामत की बड़ी निशानियां अब ज्यादातर खत्म होने को जा रही है, उम्मत कयामत की तरफ आ चुकी है। ए अल्लाह तू अब कयामत के लिए तैयारी की तौफीक अता फरमा। हमारी दुआओं को अल्लाह, जिन नौजवानों ने प्रोग्राम रखा, खुर्शीद भाई, मौलाना साजिद साहब और भी दोस्त अहबाब, इसी तरह यहाँ के उलमाए किराम जो जामिया दमन के उलमा हैं और यहाँ के पब्लिक के बाहर से जो लोग आए, अल्लाह इन सब को जजाए खैर अता फरमा। इन सब की कुर्बानियों को कबूल फरमा। इन्होंने हजरत मौलाना खलील साहब रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत में ये प्रोग्राम रखा है, अल्लाह आप अपने फजल से इनको इसाले सवाब फरमा, अपने फजल से सवाब खुसूसन मौलाना खलील साहब और आमतन पूरी उम्मत को पहुंचा दे। हम सब के इस बैठने को कबूल फरमा। हमारी दुआओं को अपने फजलो करम से अपने पाक नामों के तुफैल कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम। बिरहमत मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर।